हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप दोस्तों? मैं हूं डॉक्टर परमजीत और स्वागत है आपका। आज हम लाइव हैं कि 6 मंथ से बीपी की टैबलेट नेबिकार्ड इज अ गुड टैबलेट। नेबिकार्ड ले रहे हैं ब्लड प्रेशर के लिए। उसके बाद सारे टेस्ट नॉर्मल है, ईसीजी, इको, क्यूबिक एक्सेट्रा। बीपी नॉर्मल है, वेट थोड़ा ज़्यादा है। क्या मेडिसिन बंद करूं या नहीं चालू रखूं? ब्लड प्रेशर कितना है उस पर डिपेंड करता है। ब्लड प्रेशर पे हमारा सीरीज है, वो देखिए। ब्लड प्रेशर की सीरीज पे बहुत सिंपल वे में समझाया है कैसे दवा बंद करनी, हाउ टू स्टॉप टेकिंग ब्लड प्रेशर मेडिसिन। इस पे वीडियो है डॉक्टर एजुकेशन की ब्लड प्रेशर सीरीज में। अगर आपको प्रॉपर नॉलेज नहीं है आप गड़बड़ कर लेंगे। सो ब्लड प्रेशर की रेंज होती है, अगर आपका नॉर्मल रेंज के लोअर साइड में आ रहा है, 120-80 के नीचे ही आ रहा है हमेशा हमेशा, तो आप ब्लड प्रेशर की मेडिसिन आधी कर सकते हैं। डिपेंड करता है आपको मेडिसिन ब्लड प्रेशर के लिए ही दी गई है या नहीं। ये भी होता है ब्लड प्रेशर की मेडिसिन हार्ट के लिए भी दी जाती है ताकि हार्ट पे प्रेशर ना आए, तब बंद करने से आपका नुकसान होगा। इसीलिए हर केस को देखना जरूरी है, एवरी केस इज डिफरेंट। इसीलिए बेसिक्स समझा सकता हूं मैं आपको। अगर अपने केस के लिए एडवाइस चाहिए तो आपके पूरे डॉक्यूमेंट, पूरी हिस्ट्री देखनी होगी, तभी कंसल्ट बहुत जरूरी है। कंसल्ट करना होता है, तभी ऑनलाइन कंसल्ट करने से, सारे डॉक्यूमेंट भेजने से, सारी हिस्ट्री बातचीत करने से ही पता चलता है आपको क्या करना है। क्योंकि ऐसे बता देने से हो सकता है नुकसान हो जाए, नुकसान हो जाए। सो ऑनलाइन कंसल्ट करिए या अपना ब्लड प्रेशर का रिकॉर्ड जरूर रखिए, वो बहुत जरूरी है। ऑलराइट, लेमन ग्रास से वेट लॉस होता है क्या? दोस्तों बहुत ही सिंपल है, ठीक है। लेमन ग्रास इज ऑल्सो गुड इन एंटीऑक्सीडेंट्स। किसी भी एंटीऑक्सीडेंट से वेट लॉस होगा। चलिए ऐसा करते हैं, लेमन ग्रास खाइए, 1-1 किलो खाइए, और साथ में आप 1 किलो शक्कर भी खाइए और घी, बटर, मक्खन, मलाई भी खाइए। क्या वेट लॉस हो जाएगा? आप ही बताओ। नहीं होगा। सो लेमन ग्रास हो, लेमन वाटर हो, गर्म पानी हो, एसिटिक एसिड हो, एप्पल साइडर विनेगर हो, कुछ भी हो, ये आपकी बॉडी को हेल्दी कर सकते हैं थोड़ा बहुत, क्योंकि हेल्दी चीज खा रहे हो, राइट? तो हेल्दी कर सकते हैं। बट अल्टीमेटली कौन पतला होगा, कौन मोटा होगा, ये डिपेंड करेगा आपके अंदर क्या जा रहा है पूरे दिन में। पूरे दिन में टोटल कार्बोहाइड्रेट्स कितने जा रहे हैं, टोटल प्रोटीन कितने जा रहे हैं, टोटल पानी कितना जा रहा है। पानी नहीं होगा तो अंदर मेटाबॉलिज्म कैसे होगा? थायराइड कितना लेवल है, हार्मोनल इंबैलेंस है कि नहीं है, राइट? खाना कम खा रहे हैं, थायराइड कम है, मेटाबॉलिज्म भी बहुत ज्यादा कम है, तो कैसे पतले होगे? तो पतले ही नहीं हो पाओगे। इंसुलिन रेजिस्टेंस है, पतले ही नहीं हो पाओगे। तो बहुत सारी चीजें हैं जो मैटर करती हैं। थोड़ी थोड़ी ये खाने पीने की चीजें इन पे इफेक्ट करती हैं, बट ये इलाज नहीं है। सिर्फ लेमन ग्रास, सिर्फ एसिटिक एसिड लेने से पतले नहीं हो जाओगे। जो लोग कहते हैं मैं सिर्फ एप्पल साइडर विनेगर से पतला हो गया, पूछिए उनसे बाकी कुछ नहीं कर रहे थे क्या? बाकी कुछ करे बगैर पतले हो रहे हैं तो बताइए। पॉसिबल ही नहीं है। बाकी सब खाइए और उल्टा सीधे खाइए और पतले होके दिखाइए। ऐसी कोई टैबलेट नहीं आती, कुछ भी नहीं, बायोस्लिम कुछ नहीं, कुछ नहीं। ऑलराइट, तो थोड़े से क्वेश्चन शायद 1-2 बचे हैं, मैं उन्हें करके आज का वीडियो खत्म करेंगे। ऑलरेडी 45 मिनट्स हो गए हैं, बिकॉज मुझे गुरुद्वारे भी जाना है। आपको बताया आज गुरुपुरब है, सो आई एम गोइंग टू बंगला साहिब, राइट, एंड टेकिंग माय फैमिली देयर। ओके ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लेमन ग्रास हो गया। आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ आया हो। कुछ भी लीजिए, हेल्दी है, लेमन ग्रास इज गुड, हेल्दी, बट वजन कम। कॉन्सेप्ट कहां जोड़ रहे हैं? इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए क्या करें, मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। तब तक एंटीऑक्सीडेंट्स लीजिए, प्रॉपर डाइट लीजिए, हेल्दी, बहुत सारे, 1 किलो फ्रूट्स, 1 किलो सलाद रोज खाइए। दूध, दही, मक्खन, मलाई रोज खाए। मक्खन नहीं, दूध, दही, मक्खन, मलाई नहीं, दूध, दही, पनीर, लस्सी, छाछ, अंडे खा सकते हैं तो खाइए, बढ़िया, इम्यूनिटी बढ़ेगी। दही जरूरी है, और भी बहुत है। इम्यूनिटी कम नहीं होती, इम्यूनिटी कम होगी तो आप बीमार होगे। थोड़ी बहुत कम ज्यादा चलती है, लेकिन मेंटेन करना होता है। बहुत कम नहीं होगी इम्यूनिटी, बहुत कम होगी इम्यूनिटी डिफिशियंसी में, एड्स में, खैर वो तो डिफरेंट टॉपिक है। ये सब खाइए, हेल्दी डाइट, आइडियल वेज डाइट वाला वीडियो देखिए, डैश डाइट वाला वीडियो देखिए हमारा इंटरनेट पे, यूट्यूब चैनल पे। कोलेस्ट्रॉल सब नॉर्मल है। थोड़ा छोटा लिखो यार, पढ़ना मुश्किल हो जाता है। मेरा कोलेस्ट्रॉल सब नॉर्मल है, लास्ट मंथ चेक करवाया था। माय क्वेश्चन इज, कोलेस्ट्रॉल कितने दिनों में बढ़ता है और उसे सिम्टम्स क्या? रोज बढ़ता है। खा लो आप 12 अंडे खा लो, एग वाइट, अगले दिन उसी दिन 6 घंटे के बाद कोलेस्ट्रॉल कराओ, ये बड़ा हुआ आएगा। तो रोज कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, रोज कम होता है, इसलिए 12 घंटे फास्टिंग के बाद लिया जाता है। तो क्या खाते हैं उस पर डिपेंड करता है।
रोज कोलेस्ट्रॉल कम होता है, बढ़ता है, मेंटेन कितना कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है, इसलिए डाइट इज द बेस्ट वे। फास्टेस्ट वे तो मेडिसिन से इफेक्ट करेगा, लेकिन बेस्ट वे डाइट है कोलेस्ट्रॉल कम करने का। ओके, पीसीओएस के बारे में क्वेश्चन पूछा था विद फुल डिटेल्स। ओके टीना फ्रांसिस जी, पीसीओएस के बारे में हमारे वीडियोस हैं, बहुत अच्छे वीडियोस हैं, 2 वीडियोस 3 वीडियोस हैं, शायद 2-3 वीडियोस हैं पीसीओएस के बारे में, जो पीसीओएस के बारे में सब समझाते हैं। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज हार्मोनल इम्बैलेंस है, थोड़े दिन हार्मोन्स लीजिए ठीक हो जाएगा। हार्मोन्स लेने से घबराइए मत, जो कमी है वो पूरी करनी। थायराइड की प्रॉब्लम, थायराइड हार्मोन लेते हैं ना, कुछ होता है किसी को प्रॉब्लम होता है, 25 साल 30 साल थायराइड हार्मोन लेते हैं। सेम वे अगर आपके फीमेल हार्मोन कम है, फीमेल हार्मोन ले लो, थोड़े दिन ले लो, ठीक हो जाओगे। पीसीओएस इज नॉट डिफिकल्ट टू मैनेज इफ यू नो हाउ। गुड गायनेकोलॉजिस्ट होना चाहिए। पीसीओएस का वीडियो देखिए, टाइप करिए पीसीओएस बाय डॉक्टर एजुकेशन, यूट्यूब पे आपको हमारे वीडियो दिख जाएंगे। प्लीज डोंट बी सैड, आई डोंट लाइक पीपल बीइंग सैड। ओके दिव्य जी, बायो इथिलिल, थोड़ा अच्छा ये क्वेश्चन, बायो इथिल हेक्सिल हाइड्रो ऑक्सी डाई मिथियोक्सी बेंजाइल मैल्योलेट बायो माइट्रो, सर ये क्वेश्चन क्या है ये सर, ये कौन इतने केमिकल्स के नाम क्यों दे रहे हो? ये सेफ है सनस्क्रीन में आई डोंट नो, मुझे देखना पड़ेगा ये कौन से कंपाउंड्स हैं और इनके क्या सेफ्टी प्रोटोकॉल्स हैं। हाँ सनस्क्रीन है, उसमें अगर सनस्क्रीन में ये कंपोनेंट है उसका तो इट माइट बी सेफ राइट, बट मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि ये कंपोनेंट्स के नाम ही बड़े बड़े हैं एंड एक्चुअली दीज आर नॉट मेडिसिन्स और दीज आर नॉट नेचुरली ऑकरिंग प्रोडक्ट्स जो हमें पढ़ाए जाते हैं। हैव टू लुक इनटू दिस, आई लुक इनटू दिस, बट नॉर्मली सनस्क्रीन्स आर सेफ। अगर कोई स्पेशल प्रकार की सनस्क्रीन है तो अलग बात, तो मैं देख के बताऊंगा आपको। ऑलराइट, लेमन ग्रास के साथ वॉक करे, एक्सरसाइज करे तो होगा बिल्कुल होगा। वॉक एक्सरसाइज से होगा, चाहे लेमन ग्रास ले ना ले। लेमन ग्रास लेते हैं अच्छी तरह से होगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा होगा, एक स्टेप बढ़ जाएगा। साथ में आप और चीजें ले लो, साथ में एंटीऑक्सीडेंट ले लो, विटामिन सी ले लो, साथ में थोड़ा बहुत पानी एक्स्ट्रा ले लो, तो उससे होगा, ऑब्वियसली होगा। बट डाइट एक्सरसाइज इज मेन। 80% डाइट एक्सरसाइज ओनली, 20%, 10%, 5%, 2% इन सब का इफेक्ट है। रात को 2-3 बजे तक करीब बहुत तेज खांसी हो जाती है, खास के ये दिक्कत होता है। रात को अगर खांसी होती है, इट माइट बी बिकॉज ऑफ योर कोल्डर टेम्परेचर, बिकॉज ऑफ एसी, कैन बी बिकॉज ऑफ ओबेसिटी, गर्म, अगर मोटापा ज्यादा है तो खांसी मोटापे की वजह से भी हो सकती है। सो इस केस में भी आई सजेस्ट एक ईएनटी को दिखा दो। सत्येंद्र जी, ईएनटी देख के बताएगा कि क्या कारण लग रहा है। मेनी रीजंस। खांसी का वीडियो देखिए मेरा, खांसी कफ बाय डॉक्टर एजुकेशन लिख लीजिए यूट्यूब पे। हाइपोथायराइडिज्म है, थायरोनॉम ले रहे हैं एक हमारे कौशिक जी, और TSH वॉज ग्रेटर देन 5 आफ्टर TSH बढ़ा दिया, थायराइड बढ़ा दिया 75, अब TSH लेस देन 2 है। TSH को आइडियली 2 से 3 के बीच में रखना होता है। अगर 2 है अभी, तो अभी लेस देन 2 है, ज्यादा कम आ रहा है तो आप एक दिन 75 एक दिन 50 लीजिए, थोड़े दिन देखिए, 1 महीने बाद रिपीट करिए। 2 से 3 के बीच में TSH रखना है, 1 महीने बाद रिपीट करिए, 2 से 3 के बीच में आना चाहिए। खुद से ट्रीटमेंट मत करिए, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, लेट अस डिसाइड। ऑलराइट, कभी कभी थोड़ा सा हैवी एक्स्ट्रा डोज जाने से आपको फायदा हो जाता है, कभी नुकसान होता है। सो लेट डॉक्टर्स डिसाइड, दैट्स आवर जॉब। चले जाइए एक बार डॉक्टर से पूछ लीजिए, लेकिन आइडियली 2 से 3 के बीच में रखना है। आई होप दैट सॉल्व्स योर इशू। सिकल सेल की वीडियो बनेगी डॉक्टर साहब, डॉक्टर विश्वास पूछ रहे हैं, सिकल सेल की भी वीडियो बनेगी, लेकिन जो मोस्ट कॉमन टॉपिक्स हैं पहले वो तो बना लूं। सिकल सेल आएगा, जरूर आएगा। थैंक यू खुशबू जी एंड सिस्टर। अच्छा, सनस्क्रीन सूट रहता है इंडियन पीपल के लिए। 30 SPF का सनस्क्रीन बहुत अच्छा है, 30 इज गुड, 15 इज ऑल्सो नॉट बैड। डिपेंड करता है आप कितनी देर बाहर हैं। अगर आप बाहर ही काम करते हैं तो आपके लिए 120 भी खराब है, 120 भी काम का नहीं। I mean, अगर 30 है, प्रोटेक्शन ज्यादा है, हर 2 घंटे में लगाना पड़ेगा जब भी बाहर है, दैट्स गुड। सो आई एम क्लोजिंग दिस नाउ, ऑलमोस्ट 1 घंटा हो रहा है। हरिंदर सिंह जी का एक क्वेश्चन ले रहा हूं। अल्कलाइन वाटर एसिडिक डाइट पे वीडियो और आएगा अल्कलाइन वाटर्स पे, अल्कलाइन डाइट पे, अल्कलाइन अल्कलोसिस पे। पहले आप बेसिक समझिए, एसिडोसिस को, अल्कलोसिस को, उनके वीडियो देखिए, हिंदी इंग्लिश दोनों वीडियो देखिए। अगर आप हिंदी इंग्लिश समझते हैं तो भी कई दफा ऐसा होता है, पहले मैं इंग्लिश में इसलिए समझाता हूं कि इंग्लिश वाला के बाद जब मैं हिंदी करता हूं तो एक्चुअली में हिंदी में मैं 2 बातें एक्स्ट्रा बता सकता हूं क्योंकि रिवाइज हो जाता है, राइट। इसलिए इंग्लिश वाला मैं पहले करता हूं और सेकंड टाइम में आई एम बेटर,
बिकॉज हिंदी इज ऑब्वियसली आवर नेटिव लैंग्वेज और 2 बातें एक्स्ट्रा बता देती हैं. सो दैट्स वाई इंग्लिश भी देखिए, हिंदी भी देखिए. इट्स गुड फॉर यू. ऑल राइट जी, एवरीबडी गुड नाइट. थैंक यू सो मच. और वीडियोस देखिए और हाइट के लिए पिछला वीडियो देखिए हमारा. तो हम एंडिंग क्वेश्चंस नाउ, काफी देर हो गई है. हाइट बढ़ाने के लिए लास्ट वाला जो हमारा लाइव वीडियो है उसमें हाइट के बारे में मैंने समझाया है, वो देख लीजिए. और ऐसी क्वेश्चंस करेंगे. अगले हफ्ते मैं आपसे मिलूंगा संडे को. टाइम मैं आपको बताऊंगा जो भी कंड्यूसिव होगा, बट आफ्टरनून में ही होगा. आफ्टरनून से इवनिंग के बीच में ही होगा. राइट. और मिलते रहिए, देखते रहिए वीडियोस. वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली थोड़ा सा हेल्प करिए कमेंट सेक्शन में. आप अगर कोई वीडियो देखते हैं उसमें कमेंट देखते हैं, अगर मैंने आपको आंसर किया है तो वो आंसर उन शख्स को दे दीजिए, हमारा कॉपी करके दे दीजिए, बता दीजिए. राइट. थोड़ी सी हेल्प चाहूंगा आपसे इस मामले में. करेंगे तो थैंक यू, नहीं तो कोई बात नहीं. वी आर डूइंग आवर बेस्ट. सिर्फ इसलिए थोड़ा सा मैं पीछे जा रहा हूं क्योंकि बहुत सारे आज अब जो टॉपिक्स हैं थोड़े हैवी टॉपिक्स हैं. लाइक स्टीरॉइड समझाना, एक्नी स्कार ट्रीटमेंट समझाना. एक्नी स्कार के 3 वीडियोज आएंगे. एक में बेसिक समझाएगा, एक में डिप्रेस्ड गड्ढों के ट्रीटमेंट, एक में उठे हुए स्कार के ट्रीटमेंट आएंगे. डिटेल में समझाया जाएगा एवरी सिंगल थिंग जो डर्मेटोलॉजिस्ट शायद आपको नहीं बता पाए, नहीं बता सकते या व्हाटएवर, लेकिन वो आपको समझाया जाएगा. सो देखते रहिए हमारा चैनल डॉक्टर एजुकेशन, और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए. डॉक्टर एजुकेशन एफएक्यूज, इसमें वीडियोज आएंगे, रोज आएंगे 1 से 2, 3, 4 वीडियो, जितना मुझे टाइम मिलता है मेक वीडियोस. सो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग लाइव विथ मी. आई एम डॉक्टर परमजीत. जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, डॉक्टर एजुकेशन में आई एम अ फिजिशियन एंड कार्डियोलॉजिस्ट इन यशोदा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेहरू नगर, दिल्ली NCR. एवरीवन कैन कंसल्ट मी ऑनलाइन ऑन लाइब्रेट एंड प्रैक्टो. इन दोनों के लिंक्स मैंने दिए हुए हैं मेरे डिस्क्रिप्शन में, चैनल डिस्क्रिप्शन में, हमारे चैनल के कवर पे सब है. अगर आपके सवाल हैं स्पेसिफिक आपके बारे में पूछना चाहते हैं तो मैं वहां आंसर कर पाऊंगा. आपकी हिस्ट्री देख के, आपके टेस्ट देख के, आपकी पूरी स्टडी करके. ऐसे मैं जनरल आंसर दे सकता हूं, जैसे लेमन ग्रास अच्छा है कि नहीं, इससे मोटा, वो सब जनरल आंसर्स. ओके, सो गुड लक. थैंक यू सो मच. प्लीज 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 इस वीडियो को शेयर करिए जितना हो सके. राइट. और थैंक यू फॉर वॉचिंग अगेन. कल फिर मिलता हूं मैं अगेन फ्रेंडशिप डे के लिए. बहुत बहुत थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग माई टीम. थैंक्स फॉर बीइंग अ फ्रेंड. हैप्पी फ्रेंडशिप डे एंड गुरपुरब दी लख लख ਵਧਾਈਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ. वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह. थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग मी हियर. स्टे कनेक्टेड.